ਅੱਛਾ ਪੁੱਤ, ਲੈਟ ਸਟਾਰਟ ਵਿਦ ਸਰਕਲਸ। ਤੇ ਸਰਕਲਸ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਹੜੀਆਂ 10th ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਬੇਸਿਕ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀਜ਼ ਥਿਓਰਮਸ ਪੜ੍ਹੀਆਂ ਨਾ, ਉਹ ਇੱਕ ਵਾਰ ਆਪਾਂ ਰਿਵਾਈਜ਼ ਕਰ ਲਈਏ। ਠੀਕ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਆ ਲਿਖੀਆਂ ਨਾ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ 'ਚ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰ ਦਿੰਦਾ। ਤੇ ਬੜੀ ਓਬਵੀਅਸ ਹੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੇ ਫਿਰ +1 +2 'ਚ ਇਹ ਜਮੈਟ੍ਰੀਕਲ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀਜ਼ ਅਪਲਾਈ ਹੋ ਜਾਣੀ ਹੈ। ਤੇ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹੀ ਸੀਗੀ 10th ਅੰਦਰ, ਕਿ ਅਗਰ ਕੋਈ ਕੋਰਡ ਹੈ ਨਾ ਸਰਕਲ ਦੀ, ਏ ਬੀ, ਤੇ ਇੱਥੇ ਕਿਤੇ ਸਰਕਲ ਦਾ ਸੈਂਟਰ ਹੈ, ਤੇ ਸੈਂਟਰ ਤੋਂ ਅਗਰ ਆਪਾਂ ਇਸ ਕੋਰਡ ਦੇ ਮਿਡ ਪੁਆਇੰਟ ਨੂੰ, ਐਮ ਮਿਡ ਪੁਆਇੰਟ ਮੰਨ ਲਓ, ਸੈਂਟਰ ਤੋਂ ਕੋਰਡ ਦੇ ਮਿਡ ਪੁਆਇੰਟ ਨੂੰ ਅਗਰ ਜੁਆਇਨ ਕਰੀਏ, ਤੇ ਇਹ ਲਾਈਨ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇੱਥੇ ਪਰਪੈਂਡੀਕੁਲਰ ਹੈ। ਸੋ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਦ ਫਸਟ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ, ਦੈਟ ਇਫ ਵੀ ਜੁਆਇਨ ਦ ਸੈਂਟਰ ਐਂਡ ਦ ਮਿਡ ਪੁਆਇੰਟ ਆਫ ਦ ਕੋਰਡ, ਦੈਟ ਵਿਲ ਬੀ ਪਰਪੈਂਡੀਕੁਲਰ ਟੂ ਦ ਕੋਰਡ। ਜਾਂ ਇਹਨੂੰ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਐਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅਗਰ ਕੋਰਡ ਦੇ ਮਿਡ ਪੁਆਇੰਟ ਤੋਂ ਇੱਕ ਲਾਈਨ ਪਰਪੈਂਡੀਕੁਲਰ ਡਰਾ ਕਰੀਏ, ਜਾਂ ਪਰਪੈਂਡੀਕੁਲਰ ਬਾਈਸੈਕਟਰ ਡਰਾ ਕਰੀਏ, ਉਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਲਾਈਨ ਕਿਚੋਂ ਪਾਸ ਕਰੇਗੀ, ਸੈਂਟਰ 'ਚ ਪਾਸ ਕਰੇਗੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਵੰਸ ਅਗੇਨ, ਕੋਰਡ ਦੇ ਮਿਡ ਪੁਆਇੰਟ ਤੋਂ ਅਗਰ ਆਪਾਂ ਪਰਪੈਂਡੀਕੁਲਰ ਲਾਈਨ ਡਰਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਸੈਂਟਰ 'ਚੋਂ ਪਾਸ ਕਰੇਗੀ। ਅੱਛਾ, ਕੋਰਡ ਦੇ ਮਿਡ 'ਚੋਂ ਪਰਪੈਂਡੀਕੁਲਰ ਜਾਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਕੋਰਡ ਦੇ ਮਿਡ 'ਚੋਂ ਤਾਂ ਬੜੀਆਂ ਲਾਈਨ ਇੱਦਾਂ ਟੇਢੀਆਂ ਵੀ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਨਾ, ਉਹ ਸੈਂਟਰ 'ਚੋਂ ਨਹੀਂ ਪਾਸ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਸੋ ਪਰਪੈਂਡੀਕੁਲਰ ਬਾਈਸੈਕਟਰ ਦਾ ਕੋਰਡ ਆਲਵੇਜ਼ ਪਾਸਿਸ ਥਰੂ ਦਾ ਸੈਂਟਰ, ਕੋਈ ਵੀ ਕੋਰਡ ਲਵਾਂਗੇ ਆਪਾਂ, ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਟਰੂ ਹੈ। ਅਤੇ ਦੂਜੀ ਗੱਲ, ਇੱਥੋਂ ਇੱਕ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਵੀ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਅਗਰ ਆ ਰੇਡੀਅਸ ਹੈ ਸਰਕਲ ਦਾ ਆਰ, ਔਰ ਆ ਡਿਸਟੈਂਸ ਨਾ ਡੀ ਮੰਨ ਲਓ, ਕੋਰਡ ਦਾ ਡਿਸਟੈਂਸ ਸੈਂਟਰ ਤੋਂ ਡੀ ਮੰਨ ਲਓ, ਔਰ ਕੋਰਡ ਦੀ ਲੈਂਥ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਐਲ ਮੰਨ ਲਓ, ਲੈਟ ਲੈਟ ਏ ਬੀ ਲੈਂਥ ਉਹਦਾ ਕੋਰਡ ਵੀ ਐਲ, ਅਤੇ ਅਗਰ ਆ ਐਲ ਐਫ ਉਹ ਤਾਂ ਟੋਟਲ, ਅਤੇ ਆ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਐਲ ਬਾਏ ਟੂ। ਠੀਕ ਹੈ, ਸੋ ਪਾਇਥਾਗਰਸ ਲਾ ਕੇ ਵੀ ਕੈਨ ਗੈਟ ਰਿਲੇਸ਼ਨ, ਦੈਟ ਇਜ਼ ਡੀ ਸਕੁਅਰ ਪਲੱਸ ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਆਰ ਸਕੁਅਰ। ਠੀਕ ਹੈ, ਸੋ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਸਿੰਪਲ ਵੇ। ਸੋ ਐਲ ਆ ਗਿਆ ਟਵਾਈਸ ਅੰਡਰ ਰੂਟ ਆਫ ਆਰ ਸਕੁਅਰ ਮਾਈਨਸ ਡੀ ਸਕੁਅਰ। ਮਤਲਬ ਅਗਰ ਸਰਕਲ ਦਾ ਰੇਡੀਅਸ ਪਤਾ ਹੈ, ਸੈਂਟਰ ਤੋਂ ਕੋਰਡ ਦਾ ਪਰਪੈਂਡੀਕੁਲਰ ਡਿਸਟੈਂਸ ਪਤਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਕੋਰਡ ਲੈਂਥ ਵੀ ਕੱਢ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਠੀਕ ਹੈ, ਸੋ ਆਈ ਹੋਪ ਇੰਨਾ ਕਲੀਅਰ ਹੈ। ਸੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦਾ ਫਸਟ ਵਨ, ਅਤੇ ਸੈਕਿੰਡ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਲਿਖ ਲਓ, ਉਹ 'ਚ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਮੰਨ ਲਓ ਨਾ ਦੋ ਕੋਰਡਸ ਹੈ ਕੋਈ, ਲੱਛੇਕਾ ਏ ਬੀ, ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਕੰਸਿਡਰ ਕਰ ਲਓ ਸੀ ਡੀ। ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਿਰਫ ਏ ਬੀ 'ਤੇ ਫੋਕਸ ਕਰੀਏ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਅਗਰ ਆ ਕੋਰਡ ਏ ਬੀ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਕਿਤੇ ਸੈਂਟਰ ਹੈ, ਅਤੇ ਅਗਰ ਏ ਬੀ ਅਤੇ ਸੀ ਡੀ ਈਕੁਅਲ ਕੋਰਡਸ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਆ ਏ ਬੀ ਲੈਂਥ ਅਤੇ ਸੀ ਡੀ ਲੈਂਥ ਬਰਾਬਰ ਹੈ, ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਰਿਲੇਟਡ ਦੋ ਰਿਜ਼ਲਟ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਪਹਿਲਾ ਕਿ ਅਗਰ ਇਹ ਕੋਰਡਸ ਬਰਾਬਰ ਹੈ ਪੁੱਤਰ, ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੋਨਾਂ ਕੋਰਡ ਦਾ ਸੈਂਟਰ ਤੋਂ ਪਰਪੈਂਡੀਕੁਲਰ ਡਿਸਟੈਂਸ ਵੀ ਬਰਾਬਰ ਹੋਏਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਸੋ ਇਫ ਏ ਬੀ ਲੈਂਥ ਇਜ਼ ਈਕੁਅਲ ਟੂ ਸੀ ਡੀ ਲੈਂਥ, ਕੋਰਡ ਦੀ ਲੈਂਥ, ਦੈਨ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰਪੈਂਡੀਕੁਲਰ ਡਿਸਟੈਂਸ ਵੀ ਇਸ ਰਿਜ਼ਲਟ ਤੋਂ ਬਰਾਬਰ ਹੋਣੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਲੈਂਥ ਵੀ ਬਰਾਬਰ ਹੈ, ਰੇਡੀਅਸ ਤਾਂ ਸੇਮ ਹੈਗਾ ਹੀ ਹੈ ਨਾ, ਐਲ ਵੀ ਸੇਮ ਹੈ, ਆਰ ਵੀ ਸੇਮ ਹੈ ਦੋਨਾਂ ਲਈ, ਸਰਕਲ ਦਾ ਰੇਡੀਅਸ, ਅਤੇ ਕਲੀਅਰਲੀ ਡੀ ਵੀ ਸੇਮ ਹੋਏਗਾ, ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਡਿਸਟੈਂਸ ਆ ਇਹ ਵੀ ਬਰਾਬਰ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਸੋ ਈਕੁਅਲ ਕੋਰਡਸ ਆਰ ਐਟ ਈਕੁਅਲ ਡਿਸਟੈਂਸ ਫਰੋਮ ਦਾ ਸੈਂਟਰ, ਐਂਡ ਕਿਉਂਕਿ ਡਿਸਟੈਂਸ ਵੀ ਬਰਾਬਰ ਹੈ, ਲੈਂਥ ਲੁਨ ਸਭ ਬਰਾਬਰ ਹੈ, ਅਤੇ ਕਲੀਅਰਲੀ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਐਂਗਲ ਸਬਸਟੈਂਡ ਕਰਦੀ ਹੈ ਨਾ ਕੋਰਡਸ, ਇਹ ਵੀ ਬਰਾਬਰ ਹੋਏਗਾ। ਸੋ ਦੋ ਰਿਜ਼ਲਟ ਹੋ ਗਏ ਕਿ ਈਕੁਅਲ ਕੋਰਡਸ ਸਬਸਟੈਂਡ ਈਕੁਅਲ ਐਂਗਲ ਐਟ ਦਾ ਸੈਂਟਰ, ਐਂਡ ਈਕੁਅਲ ਕੋਰਡਸ ਆਰ ਐਟ ਈਕੁਅਲ ਡਿਸਟੈਂਸ ਫਰੋਮ ਦਾ ਸੈਂਟਰ। ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਕਹਾਂ ਕਿ ਦੋ ਕੋਰਡਸ ਬਰਾਬਰ ਹੈ ਇੱਕ ਸਰਕਲ ਦੀਆਂ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸੈਂਟਰ ਤੋਂ ਡਿਸਟੈਂਸ ਵੀ ਬਰਾਬਰ ਹੈ, ਆਹ ਵਾਲਾ ਬਲੂ ਵਾਲੀ ਲੈਂਥ ਵੀ ਬਰਾਬਰ ਹੈ। ਅਗਰ ਡਿਸਟੈਂਸ ਬਰਾਬਰ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਹੁਣ ਆ ਸੀ ਡੀ ਕੋਰਡ ਲੈਟ ਸੇ ਵੱਡੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਆਹ ਵਾਲੀ ਕੋਰਡ ਲੈਟ ਸੇ ਇੱਦਾਂ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਡਿਸਟੈਂਸ ਹੈ ਇਹਦਾ ਪਰਪੈਂਡੀਕੁਲਰ, ਉਹ ਕਲੀਅਰਲੀ ਉਹਦੇ ਬਰਾਬਰ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਸੋ ਜਿੰਨਾ ਉਹ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਕਲੋਜ਼ ਹੋਏਗੀ, ਉਨਾ ਡਿਸਟੈਂਸ ਘੱਟਦਾ ਰਹੇਗਾ। ਤੋ ਦਿਸ ਵਾਜ਼ ਦਾ ਸੈਕਿੰਡ ਵਨ। ਠੀਕ ਹੈ, ਆਈ ਹੋਪ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਕਲੀਅਰ। ਐਂਡ ਥਰਡ, ਇਹਦਾ ਬਿਲਕੁਲ ਬੇਸਿਕ ਹੈ ਕਿ ਕੋਈ ਵੀ ਤਿੰਨ ਪੁਆਇੰਟ ਲੈ ਲਓ ਨੋਨ ਕੋਲੀਨੀਅਰ, ਉਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਯੂ ਕੈਨ ਪਾਸ ਐਗਜੈਕਟਲੀ ਵਨ ਯੂਨੀਕ ਸਰਕਲ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅੱਛਾ, ਤਿੰਨ ਪੁਆਇੰਟ 'ਤੇ ਆਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ, ਲੈਟ ਮੀ ਬਿਗਨ ਵਿਦ ਵਨ ਸਰਕਲ, ਇੱਕ ਵਨ ਪੁਆਇੰਟ, ਬੈਗ ਯੂ ਪਾਰਡਨ, ਇੱਕ ਪੁਆਇੰਟ 'ਚੋਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਸਰਕਲ ਡਰਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਇਫ ਆਈ ਆਸਕ ਯੂ, ਇੱਕ ਪੁਆਇੰਟ 'ਚੋਂ ਕਲੀਅਰਲੀ ਇਨਫਿਨਿਟ, ਜਿੰਨੇ ਮਰਜ਼ੀ ਜਿੱਧਰ ਨੂੰ ਮਰਜ਼ੀ ਸਰਕਲ ਤੁਸੀਂ ਡਰਾ ਕਰੀ ਜਾਓ।
अगर मैं हूँ कहाँ के दो पॉइंट है, दो पॉइंट चूँकि ने सर्कल ड्रॉ कर सकते हो, दो पॉइंट चो भी तुसी किने इनफिनाइट सर्कल ड्रॉ कर सकते हो, फ्रॉम टू पॉइंट्स यू कैन ड्रॉ इनफिनिट सर्कल्स लाइक है ना, एक साइड इधर नू ले लो रेडियस वधाई जाओ दा है ना इधर इन्हें दोनों, और एस साइड ते भी इधर, सो फ्रॉम एनी टू पॉइंट्स यू कैन, हाँ जी, पास हाउ मैनी इनफिनाइट सर्कल्स। और हुण अगर मैं तीन पॉइंट कह दा, ठीक है, मान लो कहां आ ए बी ते सी, सो तीन पॉइंटा चो सिर्फ एक यूनिक सर्कल ही आएगा, ठीक है, जो बाकी सर्कल होंगे मान लो ए बी चो तो पास करेंगे वो सी चो पास नहीं करेंगे, फ्रॉम थ्री पॉइंट्स वी कैन ड्रॉ एग्जैक्टली वन यूनिक सर्कल, और उन्होंने तुम एवं भी देख सकते हो कि ए बी सी ट्रायंगल हो गई, ठीक है, और जो ए सर्कल है इस ट्रायंगल का की है सरकम सर्कल, ठीक है। ते एक ते ये चीज़ याद रखो, और अगर मैं ये कहाँ इतने वो पॉइंट लिखा नहीं तो ऐड कर लो कि अगर मैं दो पॉइंट चो जिदा हम आप गल करती किन्ने सर्कल पास कर सकते हैं, वी कैन पास, हाँ जी, इनफाइनाइट सर्कल्स, ठीक है, आई होप यू आर गेटिंग दिस, बड़े सारे सर्कल इदा ड्रा कर सकते हैं, ठीक है, इधर वधाई जो रेडियस वह रहेगा, तो इफ आई आस्क यू कि शॉर्टेस्ट सर्कल केड़ा होगा दो पॉइंट चो पास करदा, हाँ जी, यू कैन गैस, सो यू कैन राइट डाउन कि ए बी दो पॉइंट है उन्होंने जो सर्कल पास करेंगे इनफिनाइट, बट विद ए बी एज अ डायमीटर, विद ए बी एज अ डायमीटर, आ डायमीटर है मतलब सेंटर है, ये जो सर्कल ड्रॉ करेंगे दैट विल बी द स्मॉलेस्ट सर्कल दैट कैन बी ड्रॉन थ्रू टू पॉइंट, सो इतने पॉइंट बना के लिख लो दैट फ्रॉम टू पॉइंट्स वी कैन ड्रॉ इनफिनाइट सर्कल्स, बट द शॉर्टेस्ट वन वुड बी द वन विद ए बी एज अ डायमीटर, ठीक है। सो फिर कहना जी इक्वल कॉर्ड्स ऑफ द सर्कल आर एट इक्वी डिस्टेंस फ्रॉम द सेंटर, आप ऊपर गल कर रही है कि अगर दो कॉर्ड्स की लेंथ बराबर है तो उन्हें सेंटर तो डिस्टेंस भी बराबर ही होगा। अच्छा, नेक्स्ट रिजल्ट बड़ा कॉमन थे, बड़ा पॉपुलर है ना, अच्छा कि कहता एक बार वेख लिया, वो कहता है कि अगर अ कॉर्ड है पुत्र कोई ए बी, आई गेस इन्हें तुम्हें पता है कि अगर एक कॉर्ड डायमीटर नहीं है सर्कल का सेंटर च नहीं पास करती, तो आज दो आर्क्स बनती हैं, वड्डी वाली आर्क का नाम है मेजर आर्क और छोटी वाली का माइनर आर्क, तो कोई भी कॉर्ड अगर मेजर आर्क के ऊपर कोई भी पॉइंट असी लीए है ना, तो दिस कॉर्ड विल सबस्टेंड सेम एंगल एट एवरी पॉइंट ऑन द मेजर आर्क, मतलब आ एंगल बराबर होनी है अगर आ थीटा तो आ भी थीटा एवरी पॉइंट, और यही कॉर्ड जब माइनर आर्क से एंगल सबटेंड करूगी दैट विल ऑल्सो बी इक्वल, ठीक है, मतलब ए बी कॉर्ड जिन्ना आ एंगल होएगा उन्ना ही इतने कोई होर पॉइंट ले लिए माइनर से आ एंगल बराबर होंगे, बट वैल्यू किनी होगी अगर यदि थीटा है पुत्र, यू नो यदि किनी होगी 180 माइनस थीटा, सो मेजर आर्क से किसी भी पॉइंट से जो एंगल इक्वल सबटेंड होएगा थीटा थीटा एंड ऑपोजिट माइनर ते भी बराबर होएगा, बट वैल्यू अगर एदी लच्चे थीटा ते एदी 180 माइनस थीटा होएगी, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर मैं कहाँ कि जी आ 45 डिग्री सबटेंड कर दी हरेक पॉइंट, तो अगर इतने 45 है सारे ते 45 45 भी सबटेंड होएगा, और इधरले बन्ने फिर 180 माइनस 45 दल भी 135 डिग्री सी सबटेंड होएगा एट ईच पॉइंट, ठीक है, एक्सेप्ट ए बी दैट इज वेरी ऑब्वियस। सो ये तो एक चीज़ हो गई, और दूजी तुहानू पता है कि जिन्ना एंगल इधर सबस्टेंड होंदा सेंटर ते उहदा डबल होएगा, सो इफ दिस इज थीटा, ठीक है, अगर आ थीटा है तो सेंटर ते दिस कॉर्ड विल सबस्टेंड, हाँ जी, हाउ मच, टू थीटा, और अगर इधरले व्यू पॉइंट तो देखिए माइनर ते, सो आ थीटा है तो आ किन्ना होगा 180 माइनस थीटा, ते सेंटर ते होएगा दैट इज, हाँ जी, इधर डबल दैट इज 2π माइनस 2θ, और तुसी वैसे भी देख सकते हो टोटल ऐड करो 2π माइनस 2θ प्लस 2θ 2π 360 हो जाए, ठीक है। सो अगर आप एक बन्ने की गल करिए एक पासे नू, तो अगर एंगल थीटा ते उधरले बन्ने सेंटर च एंगल सबटेंड किन्ना ट्वाइस 2θ, ठीक है, आई होप ये भी क्लियर है। और अगर वो कॉर्ड डायमीटर है देन
थिंग्स बिकम मच मोर सिंपलर। देन हाँ जी, एंगल कितना सबटेंड होगा, दोनों बने 90 90। ठीक है, सो अगर दो फिक्स पॉइंट 90 डिग्री सबटेंड कर दिया किसी पॉइंट पी पे, देन द ऑल द कलेक्शन ऑफ द पॉइंट पी विल बी लाइंग ऑन अ सर्कल। ठीक है, तो ये हो गया। तो इन चलो मैं ना एक क्वेश्चन लेके और थोड़ा एलेबोरेट कर देना। अच्छा, मैं कहूँ कि लेट ए एंड बी आर द टू फिक्स पॉइंट। ठीक है, तो दो फिक्स पॉइंट मतलब गिवन है। ठीक, वो कहता कि ड्रॉ द लोकस, ड्रॉ द लोकस ऑफ पॉइंट पी सच दैट एंगल ए पी बी इज ऑलवेज लेट्स से 45 डिग्रीज। ठीक है, कहना पी पॉइंट द लोकस ड्रॉ करो कि एंगल ए पी बी हमेशा कितना 45 डिग्रीज। तो इन्हें तुम्हें पता है कि अगर आप पॉइंट बैठे ए थे बी है, ठीक है, ए थे बी और एंगल 45 है। अच्छा, ऊपर मैं दसना थोड़ा भूल गया कि अगर एंगल द मेजर आर्क है उत्ते एंगल हमेशा एक्यूट सबटेंड होएगा। ठीक है, डायमीटर है तो कितना कितना होएगा 90 90। तो अगर कॉर्ड डायमीटर नहीं है तो कोई भी होर कॉर्ड है तो जिम्मे मैं दस है कि एक होएगी मेजर आर्क एक होगी माइनर, तो मेजर आर्क से एक्यूट एंगल सबटेंड होएगा, माइनर से ऑब्ट्यूज होएगा। ठीक है, तो इतने हूँ वो कह रहा है कि एंगल ए पी बी 45 डिग्रीज, इसका मतलब क्योंकि एंगल एक्यूट है तो देयरफॉर ए ते बी जो वो सर्कल्स है ना, अगर आप ड्रा करिए यह सर्कल मतलब एक इधर भी होएगा। ठीक है, सच दैट कि इतने सर्कमफ्रेंस के हरेक पॉइंट से एंगल कितना पुत्र 45। ठीक है, जिदा आप ऊपर डिस्कस किया और सेंटर से कितना होएगा 90। सो तो कि कलैक्शन आई पी पॉइंट की, एक तो इतों लैके इतों तक का सारी आर्क आवल, कैन यू गैस दूजा हाले पूरा नहीं होया, आ वाली आर्क नहीं आनी इन्हें, तो थोड़ा पता है ए वाली आर्क से 135 होएगा, तो आ तो आप वैसे कर दी, दो पार्ट होंगे। दूजा आ जस्ट इमेजिन के क्योंकि सर्कल के जिम्मे उपर तुम बनाया ऐदा ही इधर भी हो सकता है ना नीचे बन्ने भी। और एक सर्कल इमेजिन करो बिल्कुल यदि रिफ्लैक्शन है इस लाइन से ना एदा नीचे, सच दैट कि आ एंगल सेंटर से 90 है ना और सर्कमफ्रेंस से कितना पुत्र 45। हुण आ जिहड़ी सारी कलैक्शन ऑफ पॉइंट है ते ये सारे वो पॉइंट है सच दैट द एंगल ए पी बी इज ऑलसो 45। सो आ सारे पॉइंट भी आने बेसिकली इस कॉर्ड अंदर बिल्कुल अगर फ्लिप कर दी, तो अगर पूरा लोकस ड्रॉ करना हो, अगर मैं करना हो तो किड़ा किड़ा बनया इतों लैके इतों तक आ है ना, इधरों इमेजिन ये उपरों ही जा रहा है सर्कल तो। ठीक है, ये भी पॉइंट नहीं आने तो ऐसे बिल्कुल नीचे आ। तो अगर इक्वेशन वगैरह करनी है गाहाँ तो गिवन होगा ए बी, तो अपना इक्वेशन अभी कर सकते, बट फिलहाल देर बी टू मेजर आर्क्स है ना ऑफ द टू सर्कल जिन्हें तो पास कर दें। आई होप यू गेट द आइडिया व्हाट आई एम ट्राइंग टू से। नाउ लेट अस गो टू द थ्योरी पार्ट ऑफ दिस।